बात करो ये मार। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। A few moments later. बेली की नागिन। अब देख तू, अब देख तू, अब तू गया बेटा, अब तू गया। देख तेरी औकात मैं दिखाता हूँ तुझे। देख क्योंकि मैं बहुत दिनों से तेरा बहुत दिनों से खेल बंद करने के चक्कर में था। हेलो अब देख तू, अब सीधा A few moments later. बात करो। तोबा तोबा, थारा मूड खराब कर दिया। ये मार मारो का खोपड़ी तोड़ साले का। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ। A few moments later. देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। A few moments later. सोचना पड़ता है रे, कौन सी गाली देने का सोचना पड़ता है मेरे को। थारा मूड खराब कर दिया। A few moments later. A few moments later. तोबा तोबा, थारा मूड खराब कर दिया। इसकी माँ का भोला चेहरा। गजब बेइज्जती है। A few moments later. बात करो। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार। A few moments later. बेली की नागिन निकाली। मुन्ना बात करो। A few moments later. इसकी माँ का भोला चेहरा। A few moments later. बेली की नागिन निकाली। मुन्ना पे डोड़ा लगला। अब देख तू, अब तू गया बेटा। हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय अनदर वीडियो। इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेंगे और जो नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। तो चलते हैं आज के लिए, बाय बाय। फिर लाते हैं फनी वीडियो।